अस्सलाम वालेकुम भाइयों दोस्तों, ये सोजत मेल फ़ीमेल का लॉट है। इसमें 3 मेल और 1 फ़ीमेल है। बहुत ही अच्छी क्वालिटी में है, पिंक स्किन के अंदर और साफ़ सुथरे बच्चे बिल्कुल ही। जिस किसी को भी लेना है, कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है स्क्रीन पर, कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। और आगे और भी वीडियो आते रहेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।